वी आर इन कावासाकी शोरूम बैंगलोर और 900 का टेस्ट ड्राइव लेने वाले हैं। सो लेट्स सी कैसी है। जिन लोगों को नहीं पता मैं बता दूं, इसकी फर्स्ट गियर में टॉप स्पीड आई गेस 150 प्लस है। ओह माय गॉड, बहुत ही रहा है, बहुत ज्यादा। सी क्रेजी पावर। 900 बीस्ट, बहुत ज्यादा पावर है। जस्ट ऐसे किया मैंने, जस्ट फ्लाइंग। बहुत ही प्यारी बाइक। सो या लेनी तो है ही।